बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ एक बार फिर हाजिर हूँ। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट्स करके हमारी हौसला अफजाई कीजिए। 31 मई के दौरान कश्मीर, वादी नीला, मुजफ्फराबाद, बाग हवेली, सधौनोती, कोटली, भंबर, मीरपुर, गिलगित बल्तिस्तान, दियामीर, अस्तूर, स्कर्दू, हुंसा, गिलगित, चित्राल, दीर, सवात, कोहिस्तान, मानसेरा, एबटाबाद, हरीपुर, पिशावर और चारसद्दा, नौशेरा, सवाबी, मर्दान, बाजोड़, करम, वजीरस्तान, कोहाट, डेरा इस्माइल खान, इस्लामाबाद, मरी, किलियात, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, गुजरावाला, सरगोदा, शेखोपुरा, खुशाब, मियांवाली, नारोवाल, सियालकोट, कुसूर, झेलम, भक्कर, फैसलाबाद, झंग, ओवरटेक सिंह, ननकाना, लाहौर और मंडी बहाउद्दीन आंधी झकड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर तालाबारी का भी इम्कान। इस दौरान चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश का भी इम्कान है। मुमकिन असरात से 28 से 30 मई के दौरान पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलोचिस्तान और कश्मीर में आंधी झक्कड़ के बाइस बड़ी फसलों और कमजोर स्ट्रक्चर को नुकसान का खतरा। किसान हजरात मौसमियाती पेशगोई को मद्देनजर रखते हुए अपने मामला तरतीब दें और बारिश के दौरान सयाहों को मोहतात रहने की हिदायत। आंधी झक्कड़, गरज चमक के दौरान अवाम को महफूज मकामात पर रहने की हिदायत।